सा गाँव था, जैसे किसी कविता की पहली पंक्ति हो। पेड़ों की छाँव में खिलते थे फूल और पत्तों से बातें करती थी हवा। उसी गांव में रहता था आरव, एक लड़का जिसका मन तो जैसे प्रकृति में घुला हुआ था। घंटों तक वो बस आसमान देख सकता था, जैसे हर वक्त आसमान उससे कोई राज सुना रहा हो। पर जैसे ही घर लौटता था, उसकी आंखों का सुकून कहीं खो जाता। बेचैनी उसके साथ चिपक कर बिस्तर तक आ जाती थी। रात भर बस चलते हुए कुछ सोचता रहता, कभी बिना वजह रो पड़ता, कभी खुद से बातें करता, कभी दीवार से टकराता। काम कोई था नहीं, ध्यान कभी रुकता नहीं, पर दिल एक अजीब सा था, टूटा हुआ भी लेकिन महसूस करता हुआ। उसके पिता अब एक शांत इंसान थे। जीवन ने उन्हें सिखाया था कि हर दर्द को चुपचाप सह लेना ही जीवन है। वो जानते थे कि आरव मेंटली अनस्टेबल है और दुनिया का तराजू उस जैसे लोगों के लिए बना ही नहीं है। लेकिन बाप का दिल तो बाप का दिल होता है, और वो उसी खौफ में रहते थे कि अगर कल उनकी सांस रुक गई तो आरव का क्या होगा। एक दिन जब सीने में दर्द ज्यादा हुआ और आंखों में अंधेरा छा गया, तो दत्ताराम ने अपने भाई महादेव के घर का रास्ता पकड़ लिया। हाथों में तो कुछ भी नहीं था, बस आंखों में एक गुहार थी। इससे चावलों पे मत देना और रोटी दे देना, मैं नहीं चाहता ये भूखा मरे। महादेव ने चुप रहकर सर हिला दिया और किस्मत ने एक नई कहानी का दरवाजा खोला। ये झोपड़ी अब से तुम्हारी है आरव, तुम्हारे मामा रह गए हैं, अब तुम बच्चे नहीं, एक जिम्मेदार जवान हो। और जिम्मेदारी भी छोटी नहीं, खेती की रखवाली है, मिट्टी के साथ सांस लेने का काम है। ये खेत, ये जमीन अब तुम्हारी नजरों के हवाले। मामा, मुझे खेतों से बहुत प्यार है। इन घास के डालों को मैं अपने पलकों में बिछा लूंगा। मैं तो रात भर जागता हूँ, आपसे रात भर खेली नहीं जाएगी। तो मैं निश्चिंत हो गया है ना, खाना मैं रोज ले आऊंगा और दिल में कोई भी बात हो तो बिना झिझक कह देना। अब आरव ने नई जिंदगी पकड़ ली थी, शांति से खामोशी में खेतों की रखवाली करता था। उस हवा में उसे अपना सा कुछ महसूस होता था, जैसे मिट्टी उसके कदमों को जानती हो। कभी तारे गिन लेता, कभी खेत में लेटे लेटे बादलों को नाम दे देता। अरे तारा सिंह आ गया, अरे तारा तो खा जा रहा है, सखी में तो आ रहे हैं, इस बार तो मिलना नहीं चाहता क्या। हंसी मस्ती और बेचैनियों का मिलन था उसकी चाल में। कभी वो खेत के एक कोने से दूसरे कोने तक भागता, जैसे कोई नदी चंचल हो गई हो। उसकी मासूमियत, उसकी पागलपन की खुशी उस मिट्टी को जगा गई। और फिर उस रात जब वो घास में उल्टा लेटे लेटे चांद से बातें कर रहा था, अरे चंदा मामा, तुमसे अच्छे तो मेरे महादेव मामा है, तो रोज मुझे खाना ला के देते हैं। तुम कभी तो मुस्कुरा, कुछ तो बात कर। कुछ बदल गया।
जमीन के नीचे जो सोई थी उस खेत की आत्मा वो हलचल महसूस करने जाग गई, न गुस्से में न डर से, बल्कि एक अजीब जिज्ञासा के साथ, जैसे उसने पहली बार किसी इंसान की धड़कन को सुना हो। वो खेत की आत्मा हमेशा जागती रहती थी। घास के हर कोने पर उसकी नजर होती थी। हर बूंद हर पत्ता उसके अस्तित्व का हिस्सा था, लेकिन अब उसकी नजर एक इंसान पर टिकी हुई थी। आरव। उस लड़के में कुछ था, एक बेपनाह शोर, और उसमें एक गहरी शांति। वो रात भर उसके पास मंडराती रहती, कभी उसके छाव में छुप जाती, कभी उसके साथ घास में लेट जाती। वो हवा के साथ छलांग लगाती और आरव के साथ चुप चुप के खेलती थी। और फिर एक दिन, अरे तुम तो बहुत खूबसूरत हो। वो भाग गई, जैसे किसी ने उसका राज ही पकड़ लिया हो। पर आरव बहुत उत्सुक था, जैसे उसकी कहानी को एक नई शुरुआत मिली हो। खेत की आत्मा सिमट गई। उसे लगा, ये कैसे हो सकता है? उसने तो कभी किसी मनुष्य की नजर में अपने अस्तित्व को महसूस ही नहीं किया था, लेकिन आरव तो उसके चारों ओर घूम रहा था, बिना डरे बिना झिझक। उस रात एक अनजानी रोशनी उसके दिल में जगी थी, और अनजान सी खुशी खेत के हर कोने में छुपी थी। प्यार का बीज मिट्टी में गिर चुका था, अब बस वक्त था उसे उगने का। 2 दिन तक आरव ने कुछ नहीं कहा, न मुस्कुराया, बस शांत था, जैसे वो आंखों से आवाज दे रहा हो। और फिर तीसरे दिन की शाम, जब आसमान नारंगी हो चला था, वो फिर आई। अरे तुम मुझसे डरो मत, हम दोस्त बन सकते हैं, बहुत अच्छे दोस्त। इस बार ना वो डरी ना छुपी, बस उसकी रोशनी में एक हल्का सा नूर था, एक मुस्कान थी, जैसे वो कह रही हो, मैं यही हूँ। और जैसे उस पल में कोई जादू छेड़ दिया हो। वो ऐसे झूमने लगी जैसे उसने दोस्ती कबूल करी हो। अब उनका रिश्ता गहराता जा रहा था। वो दोनों जैसे एक ही सांस में जीने लगे थे। जो आरव था वही लगती थी वो खेत की आत्मा। कभी वो दोनों पागल मन में बस भागते जाते, बिना वजह बिना मंजिल। कभी मिट्टी में, कभी लहरों में, वो पानी में झिलमिल करते। कभी एक दूसरे के दर्द को सिर्फ आंखों से ही समझ जाते। वो दोस्ती नहीं थी, वो जैसे दो तन्हाइयां एक दूसरे का सहारा बन गई थी। और फिर एक दिन जब आरव ने देखा खेत में एक बैल घुस आया था, वो दौड़ कर उसे भगाने लगा। खेत की आत्मा सब समझ गई। अब वो सिर्फ साथी नहीं थी, वो रक्षक भी बन गई थी। कभी चूहो, सांप बन के डराया,
शेर की दहाड़ से जंगली जानवरों को भगा लिया। और जब सब शांत हो गया तो दोनों बच्चों की तरह झूम कर तालियां बजाने लगे, जैसे पूरा खेत ही उन्हें कह रहा हो, शाबाश। बेटा तुम ठीक हो? तुम्हारे काम की क्या तारीफ करूं? पूरा गाँव कह रहा है महादेव का बाजा तो खेत की रखवाली का मास्टर निकला। जहाँ सबके खेतों का नुकसान हो रहा है, तुम्हारे खेत की तो घास भी नहीं बुझाई। शाबाश बेटा। अब खेत की आत्मा और वंतारों के साथ ही रहती थी। वो झोपड़ी भी अब उनका घर बन गई थी। खेत की आत्मा धीरे धीरे आरव के प्यार में डूबती चली गई, जैसे वो कह रही हो, बस ये पल कभी खत्म ही ना हो। अरे एक बार देखो तो ये दुनिया बहुत खूबसूरत है। यूं बिखरा सब कुछ तेरे लिए है प्यारा। ये राहें देते यार, तू संग हो तो दिल महका। कहानियों में हम हैं, अब जिसे चाहा था खुद से हम। जैसे ही उसने आसमान की तरफ देखा, सितारे उसके लिए जैसे नया गीत गा रहे थे। वो खुशी से झूमने लगी। उसका रोशनी से भरा आंख तारों की रोशनी में झिलमिला उठा। वो आरव को उन सितारों का राग सुनाने लगी। एक रात जब ना आवाज थी ना कोई आवाज, सिर्फ एक खामोशी थी जो दोनों के बीच पलक बनके थम गई थी। उस रात आरव और खेत की आत्मा दोनों एक दूसरे की आंखों में डूब गए। न जाने किस घड़ी में वो आंखें ख्वाब बन गई थी। वो ख्वाब एक दूसरे में समा गए थे। बीस साल बीत चुके थे। प्यार ने आरव को बदल दिया था। जो कभी बेचैन और टूटे हुए सपनों में जीता था, वो अब शांत योगी सा लगता था। पर शरीर तो एक दिन साथ छोड़ ही देता है। अब आरव का शरीर धीरे धीरे मिट्टी में बदलने लगा था और खेतों की आत्मा हर दिन हर पल उसे संभालने की कोशिश करती थी। कभी कोई जादू की कोशिश करती थी, कभी कोई दवा की कोशिश करती थी, लेकिन प्रकृति का नियम है, जिसने जन्म लिया है उसे मरना ही होता है। खेतों की आत्मा जानती थी इंसान मरते हैं, पर जो उसने महसूस किया था उसका मरना नामुमकिन था। वो दर्द सह न पाई, वो बस चिल्लाते हुए घूम रही थी और उस गुस्से से उसने तबाह कर दिया हर उस चीज को जिससे आरव की आदत जुड़ी हुई थी। खेतों का हर कोना, झोपड़ी की हर दीवार, मिट्टी की हर खुशबू, सब उसके शोर के आगे भस्म हो गया।
चाहती हूँ मैं क्या कुछ है, तुझ बिन हर लम्हा उदास है। साथ जो तेरे था वो खुद से अब सिर्फ खुशबू है बस याद है। ये खुदा की बेचैनी क्या करूं, जहाँ था न मेरा मैं खुद से तना। जो रोहूं खोया ख्यालों में तेरी मुस्कुराहट खाली। चले गए लेकिन दिल पर भी है इसे मिलने की ख्वाहिश है, बस ख्वाहिश है। तुझसे बेपनाह ये प्यार की दास्तान अब युक्ति बस खुद